जय श्री महाकाल संतो। संतो, सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि भैरव बाबा हमारे जीवन में सबसे बड़े रक्षक हैं। हर समस्या का समाधान बाबा की कृपा से निश्चित रूप से होता है। और आज मैं कुछ आपको काफ़ी लोग जानना चाहते थे कुछ वशीकरण के बारे में। देखिए, ये चीज़ें जो है ना, इसका गलत इस्तेमाल ज़्यादा होता है, सही में इस्तेमाल करने वाले कम हैं। किंतु जो मैं बताने वाला हूँ उसमें क्या है कि जिसकी नीयत साफ है, जिसके कर्म अच्छे हैं और जो सच में किसी आपदा में, किसी परेशानी में है किसी की वजह से, तो ये उनके लिए निश्चित रूप से बहुत ही फलदायी होगा अगर इसको वो करते हैं। अगर कोई गलत इंटेंशन से करेगा तो बाबा खुद ही उसको दंडित करेंगे, क्योंकि भैरव दंड जो है ये हर चुनौती के लिए है, हर गलत चीज का नाश करने वाला है। और सबसे जरूरी जो है वो यही है कि हम परेशान हैं तो हमें एक अच्छी नीयत से कुछ करना है। सबसे पहले तो हमें बाबा का नाम ही जप लें, तो वही सबसे बड़ा जीवन का वशीकरण है। सारी दुनिया वशीभूत हो जाती है अगर हम बाबा का नाम सिमर लें, बस। उसके अलावा तो किसी चीज की आवश्यकता ही नहीं है। फिर भी लोग बहुत ही परेशान हैं और सिर्फ एक नाम से ही खुद को नहीं समझते कि ये हमारे लिए इनफ है। तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर आप सच में किसी से बहुत अधिक परेशान हैं और उसको सम्मोहित करना चाहते हैं, अर्थात वो आपकी बात सुने, माने, तो कृपया आप एक छोटा सा कार्य अवश्य करें। एक आप काला कपड़ा लें, स्क्वायर में लें, बिल्कुल स्क्वायर में काट लें उसको, और जिस इंसान को आप वशीभूत करना चाहते हैं उसके थोड़े से बाल लें, किसी भी तरह से हो सके तो एक ही बाल इनफ है। उसको उस कपड़े में रखें, उस पर लाल सिंदूर डालें, उसका कोई भी यूज किया हुआ कपड़ा, उसका छोटा सा टुकड़ा लें, वो उसमें रखें। 4 लौंग रखें, 1 सुपारी रखें और उसको पोटली बना के गांठ मार लें काले धागे से। याद रहे, काला धागा ही हो और कुछ ना हो। और उस पोटली को आप अपने सिराने रखें रात को, और उस इंसान के बारे में सोचते हुए सो जाएं। और अगले दिन सुबह आप उस पोटली को अपने पॉकेट में रख लें, पूरा दिन अपने पास रखें। सूर्य अस्त के बाद, जैसे ही ना तो अंधेरा हो पूरा, ना ही दिन हो पूरा, जो बीच का समय होता है सूर्योदय का, उस समय उस पोटली को किसी भी शमशान घाट में फेंक आए। अच्छी नीयत से बाबा का नाम लेके फेंक आए, और निश्चित रूप से ये काम करेगा और आप जिस इंसान से परेशान हो रहे थे वो आपके पक्ष में निश्चित रूप से आएगा। जय श्री महाकाल।